कुछ दिनों से गुल्ली बुल्ली और सोन ने ट्रक चलाने का काम शुरू किया है, जिसमें ये लोग ट्रक से सामान पहुंचाने का काम करते हैं और उसके बदले में इन्हें पैसे मिलते हैं। आज ये लोग अपने ट्रक में कोई सामान नहीं बल्कि एक सुपर कार डिलीवर करने के लिए जा रहे हैं। गुल्ली बुल्ली और सोन आज बहुत खुश हैं क्योंकि ये सुपर कार जिसकी है वो बहुत पैसे वाला इंसान है, इसलिए आज इन लोगों को बहुत सारे पैसे मिलने वाले हैं। दोस्तों तुम लोग कमेंट करके बताओ कि ये कौन सी सुपर कार है। ट्रक के अंदर बुल्ली कहता है, गुल्ली और सोन देख रहे हो आजकल कितने पैसे वाले लोग हो गए हैं, इतनी महंगी सुपर कार भी ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं। हम तो एक साइकिल भी दुकान जाकर उसे चलाकर देखते हैं फिर लेते हैं। वैसे मैं तो ये सोच रहा हूँ कि आज जो हमें पैसे मिलेंगे उससे पार्टी किया जाए। सोन कहता है, क्या यार बुल्ली तुम कितनी छोटी सोच रखते हो। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अगर हम लोग इस सुपर कार को चुरा लें और दूसरे शहर में जाकर बेच दें फिर तो हम करोड़पति बन जाएंगे।